अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं भाई आप? ठीक ठाक खैरियत? कैसे दे रहे हैं ये सूप का? कैसा है? एक प्याला कितने का दे रहे हैं? स्पेशल कितने का है? नॉर्मल कितने का है? सूप अंडे वाला 160 के और जी। बगैर अंडा 120। अंडे वाला 160 और बगैर अंडा 120। डबल अंडा 200 का। अच्छा, डबल अंडा भी डलता है? अच्छा डबल अंडा अच्छा, 200 और डबल सूप डबल अंडा 290। सही सही सही। बस आप बनाएं फिर हमारे लिए भी एक टेस्ट कर ले। इंशाल्लाह टेस्ट करते हैं। आपका सूप इतना रश आप पर है, सर्दियाँ जैसे आती है ये आपके सूप पर रश बन जाता है। हाँ? कब से कर रहे हैं ये? 7 बजे। अच्छा, वैसे 7-8 साल आज से ये आपका पहले बड़ा भाई करता था? सही सही। 7-8 साल सर्विस से ये चिकन सूप है? चिकन अंडा मिक्स। हसनैन इधर आओ। दादी दादी तैयार। Spicy biber çağrısı var. Dá spicy, spicy eu gostei. यार अज़ती डिस्टर्बामा दादी इस्ते वीडियो में इंशाल्लाह शीशे जोड़े सिनोर पे बेमुश लोकेशन शान बा मुराशून Eu até vou morrer. इंशाल्लाह। ये तो फुली लोडेड है यार, इतना लोडेड सूप ये एक बंदा पी लेता है मजे से। सर्दी में तो सूप का मजा ही कुछ और है यार। दिन के कितने प्याले निकालते हैं आप? ये क्या क्या इसमें डालते हैं? ये सिरके ये अच्छा, इसमें चिकन ये क्या क्या है? ये सिरका है, ये चिली सॉस है, सोया सॉस है और ग्रीन चिली। ग्रीन चिली भी है? हाँ? जी जी। तो बहुत स्पाइसी बनेगा यार। हाँ बहुत स्पेशल। जबरदस्त। काले मिर्च भी डालते हैं और साथ कुछ लोग नमक वगैरह एक्स्ट्रा भी डालते हैं। वैसे काली मिर्च भी साथ में डालते हैं। और ये अंडे आपने उबाले हुए हैं। Basta, basta. Eu pensei capaz. Lascio provato. Malgo turbo champrovato. Allora, Valla ranka. Ai, da spanti uračo. Dai urkada. Three double under there, Raja. Vamos You will become inshallah one day what? Deka. Da si čakal da ste u Raja uračo yani. Ai double under da sua danyo. Sidor, porta cada tua porta cada. Os mate masa ke chira super lara. Mak pa channel ki ja subscribe. Guys, this is Mohammed with American accent. अच्छा, हमारे ये दोस्त को माशाल्लाह से इंग्लिश भी बड़ी प्यारी आ रही है और इनको शर्म भी आ रही है। ये हैं हमारे मास्टर शेफ। हाउ आर यू मिस्टर? I'm fine. What about you? What is your nice name, please?
My name is Nek Mohammed. Okay. Yes. And how long have you been here? Since I'm here for I think 3 years. 3 years. Yeah. 3 long years you have been here working. Okay. And all winter season you are enjoying this Yeah. soup? Our soup is open in all the season, like in summer, in winter, especially for winter. It's Achha, open. achha. Yeah. Okay, okay. Very nice talking to you. Thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Durvaq chamach. कैसा है सूप? मजे का? हाँ यार, ये सर्दी में सूप का मजा ही कुछ और होता है। अच्छा, ये दूसरा है? हाँ? अब माशाल्लाह पेटू हो यार। بس دي بشوف معكم ما فيديو ده para try. चार सौ का इस्माइल संग जोड़े आप आलो ये दाना माता जोड़ के दो डबल अंडे थे हो गया वाह कंसर्ट जी दोस्तों, ये सूप है और चिकन सूप सर्दी का तोड़। यहाँ सर्दी बड़ी जोरों शोर से है। कोयटा सर्दी के सीजन से मशहूर है पूरे पाकिस्तान में। इस वक्त -5 रिकॉर्ड हुआ है ये सीजन में, और इस सर्दी में ऐसा सूप, क्या बात है, क्या बात है। ये तारा कैमरा ये यार जबरदस्त मजेदार। बहुत सारी चीजें इसमें डाली गई हैं। एग है, सॉसेज है।